दोस्तों क्या आपका भी इंस्टाग्राम वीडियो पर दिस वीडियो हैज़ नो साउंड ये प्रॉब्लम दिखा रहा है। आप वीडियो ओपन करने का कोशिश कर रहे हो बट इंस्टाग्राम पर दिस वीडियो हैज़ नो साउंड ये प्रॉब्लम दिखा रहा है, तो इसको कैसे सॉल्व करें। मैं आज के इस वीडियो में आप सभी को पूरा स्टेप बाय स्टेप दिखाने वाला हूँ। बट वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को मैं एक रिक्वेस्ट करता हूँ, इस वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखिएगा। फ्रेंड्स चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो गाइज इंस्टाग्राम की वीडियोस पर अगर साउंड नहीं आ रहा है तो आप सभी को मैं एक ट्रिक बता रहा हूँ कि आप सभी को इंस्टाग्राम से बैक आ जाना है। इंस्टाग्राम से बैक आकर फिर इंस्टाग्राम पर आपको जाना है। ओके, इंस्टाग्राम एप्लीकेशन से एक बार बाहर आ जाना है और इंस्टाग्राम एप्लीकेशन पर फिर जाना है पहले से जाने के बाद यहाँ पे आपका ये जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगा। ओके, बिल्कुल ही सॉल्व हो जाएगा। आप अभी ओपन करिए, बिल्कुल ही ये प्रॉब्लम नहीं रहेगा। ठीक है, मैं ओपन नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मेरा वीडियो पे कॉपीराइट आ सकता है। इसीलिए दोस्तों आप सभी लोग भी ऐसे तरह अगर साउंड नहीं आ रहा है तो बैक आ जाइए, इंस्टाग्राम से बाहर आ जाइए और बाद में आप फिर से ओपन करिए, ये प्रॉब्लम जो है ये सॉल्व हो जाएगा।